बिल्ली को आम लोग बस एक पालतू जानवर समझते हैं, मगर हकीकत में वो आपके घर की खामोश रखवाली करती है। बिल्ली वो चीजें भी महसूस कर लेती है जो इंसान की आंखों से ओझल होती हैं। जहाँ बिल्ली रहती है वहाँ से जिन्नात का गुजर रुक जाता है, क्योंकि बिल्ली के अंदर एक खास नूरानी शक्ति होती है जो इन नापाक ताकतों को पहचान लेती है। अगर आप भी बिल्ली पालते हैं तो उसकी कोई खास बात जरूर बताइए। अगर हम वैज्ञानिक नजर से देखें तो बिल्ली के अंदर एक हैरान कर देने वाली शक्ति होती है जिसे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड कहा जाता है। बिल्ली के शरीर के बाल और उसकी मूंछें हवा में मौजूद मामूली बदलावों को महसूस कर